हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं शिवम इलेक्ट्रिक जुगाड़ यूट्यूब चैनल। हमारे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यदि आपने भी अपने घर में स्प्लिट एसी लगवा रखा है और जब भी आप अपने स्प्लिट एसी को ऑन करते हैं तो कुछ देर के बाद हल्का फुल्का उसमें खड़खड़ाहट की आवाज़ आने लगती है और आपका स्प्लिट एसी हवा भी बहुत कम फेंकता है, जिसकी वजह से रूम जल्दी ठंडा नहीं हो पाता है। तो इसका एक ही कारण है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में जानेंगे कि एसी में खड़खड़ाहट की आवाज़ कहाँ से आती है और ठंडक कम हो जाती है तो उसे कैसे ठीक करना है। दोस्तों, जो स्प्लिट एसी होता है उसमें दो सेक्शन होते हैं, एक आउटडोर होता है, दूसरा इंडोर होता है। ये जो आउटडोर सेक्शन होता है कोई कोई छत पे लगाता है, कोई कोई रूम के बाहर दीवार में लगाता है, तो उसकी बात छोड़ दीजिए। ये जो खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है वो इंडोर सेक्शन से आता है। दरअसल क्या है कि स्प्लिट एसी में जो इंडोर सेक्शन होता है इसमें एयर फिल्टर के लिए जाली लगा होता है। काफ़ी दिन चलने के बाद एसी में जो एयर फिल्टर के लिए जाली लगा होता है वो जाली जाम हो जाता है। तो जब जाली जाम हो जाता है तो जाली में से हवा पूरी तरह से अंदर नहीं जा पाता है, जिसकी वजह से खड़खड़ाहट की आवाज़ आती है। और जब हवा ही एसी के अंदर कम जाएगी तो एसी बाहर हवा भी कम फेंकेगा, जिससे आपका रूम ठंडा नहीं हो पाएगा। तो आपका क्या करना है कि अपने स्प्लिट एसी के इंडोर सेक्शन में जो जाली लगा होता है उस जाली को समय समय पे साफ करते रहना है। देखिए, मेरा जो एसी है एलजी का है, तो मेरे एसी के इंडोर सेक्शन में जो जाली लगा है वो ऊपर में लगा है, किसी किसी में यहाँ बीच में लगा होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जाली कितना गंदा है। यदि जाली के नीचे हम अपना हाथ रखते हैं तो हाथ बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है, बिल्कुल हल्का हल्का दिखाई दे रहा है। यदि हम इसी जाली को साफ कर देंगे तो आप देखेंगे कि हमारा हाथ बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा, ऐसा लगेगा कि इसमें जाली है ही नहीं। तो इस जाली को हम दो तरीके से साफ कर सकते हैं। पहला तो है सीधे हम नल के पास लेके जाएं और पानी के प्रेशर से अच्छे से हम इसे साफ कर दें। लेकिन मैं एक दूसरा तरीका अपनाता हूँ। ये है मेरे पास खराब टूथब्रश। इसी ब्रश की मदद से बिना पानी डाले ऐसे ही मैं इसे साफ कर देता हूँ। मैं आप लोगों को साफ करके दिखाता हूँ। देखिए, जब मैं इस जाली को इस टूथब्रश से साफ कर रहा हूँ तो इसमें से कितनी गंदगी निकल रही है। तो इस जाली के कुछ हिस्से को मैंने साफ कर दिया है। अब इसके अंदर मैं अपने हाथ को रखता हूँ तो आप देख सकते हैं कि जिधर में गंदा जाली है उधर मेरा हाथ नहीं दिखाई दे रहा है, और जिस हिस्से में मैंने जाली को साफ कर दिया है उस हिस्से में मेरा हाथ बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है। तो इसी तरीके से हम पूरी जाली को साफ कर देंगे। आप चाहें तो इस जाली को पानी से भी साफ कर सकते हैं, और नहीं तो आप चाहें तो इसी तरीके से आपके घर में कोई खराब ब्रश पड़ा होगा, उस ब्रश की मदद से डायरेक्ट इसे आप इस तरह से रगड़ देंगे तो आपका जाली पूरी तरह से साफ हो जाएगा। चलिए, मैं इसे अच्छे से पहले साफ कर लेता हूँ, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि जाली साफ होने के बाद कैसा दिखता है। तो देखिए दोस्तों, जाली को मैंने पूरी तरह से साफ कर लिया है, और जब जाली पूरी तरह से साफ हो गई है तो आप देख सकते हैं कि इस जाली के हम आर पार देख सकते हैं, बिल्कुल क्लियर आर पार देख सकते हैं। यदि आप जाली को पानी से साफ करते हैं तो जाली को साफ करने के बाद लगभग 10 से 15 मिनट आपको धूप में सुखाना पड़ेगा। ठीक है, जब जाली सूख जाए उसके बाद आप एसी के इंडोर यूनिट में इसे ले जाकर फिट कर दीजिए। हालांकि हमने जाली को पानी साफ नहीं किया है, जिसकी वजह से हमें इसे सुखाने की जरूरत नहीं है। डायरेक्ट इसे हम ले जाकर अपने एसी में लगा देते हैं। देखिए, हमने एसी के अंदर अपनी जाली को फिट कर दिया है। अब हम एसी को ऑन करते हैं। जब आप जाली को साफ करके एसी को जैसे ही ऑन करेंगे तो फर्क बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा। पहले हमारे एसी से खड़खड़ाहट की आवाज़ आ रही थी, जो कि अभी बिल्कुल बंद हो गई है, और हमारा एसी हवा भी बिल्कुल तेज दे रहा है और बिल्कुल ठंडा दे रहा है। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। तो मिलते हैं इसी प्रकार की एक और जुगाड़ वाली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।